बिल्ले की हिम्मत देखो, कुत्ते के दरवाजे पर पेंट कर रहा है। बाप रे, भारी मिस्टेक हो गया सर। कुत्ते को देख के उसकी फटके 4 हो जाती है। चल बस। और उसे थूक मारकर भाग जाता है। कुत्ता उसके पीछे जाता है। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए। और वह उसके मुंह में सब्जी डाल देता है और बक्से में कूद जाता है। वह उसे ढूंढने इस बेल टावर पर आता है। रोम रोम भाइयों। और बिल्ला घंटी पर मारता है। वह एक पटाखा जलता है। ये क्या है? एक गुब्बारा उड़ रहा होता है और वह पतंग में चढ़ के उसे धरने जाता है। तू तो गया बेटे। फिर बिल्ला उसकी तरफ बम छोड़ देता है। उम्र भर सो न सके। कुत्ते को पुतले में आवाज आता है और उसे नंगा कर देता है। क्या बात करता है यार? लेकिन इस बार यह साला एक पुलिस वाले के कपड़े उतार देता है। बिल्ला नाली में एक सुतली बम फेंकता है और बेवकूफ कुत्ता उसमें झांकने जाता है। मेरे साथ अन्याय हुआ है। खरगोश ने छुटकू का नाम पूछा। मेरा नाम है बुल्ला। तो बेचारे को गोली धर दी, ये भगवान क्या जुल्म है। क्योंकि ये बच्चे के भेस में मोस्ट वांटेड क्रिमिनल है, क्यों हिला डाला ना। जिसे 15 मुल्कों की पुलिस ढूंढ रही है। साला 4 दिन में 5 बैंक लूट कर भाग रहा था। तभी इसके पैसे उछलकर खरगोश के बिल में गिर गए। पैसा ही पैसा होगा। तो ये बच्चा बनकर इसके बिल में आ गया। खरगोश इसके लिए खिलौना ढूंढने लगा तो साला ये पैसे से खेलने लगा। खराब हो जाएगा, मैं अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। फिर पैसे लेकर भाग रहा था तो खरगोश पैसे छीनकर ऊपर रख दिया। खिला पिलाकर जैसे तैसे इसे सुलाकर लाइट बंद किया। कहाँ हूँ बहन? तेरी सासू माँ के घर में। बचा खुचा हॉकी स्टिक उठाकर पूरा कर दिया। खरगोश टीवी पर न्यूज देखकर इस हरामी बच्चे की असलियत समझ गया। बाबू साला को उठाया और वॉशिंग मशीन में धो डाला। अच्छे से धुनकाई करके पुलिस वालों को पकड़ा दिया। 10 अक्टूबर रात के 10 बजे बल्लू तुम्हारी। सुबह होते ही मुर्गियों का मालिक अंडे लेने आता है। ले फिर आ गए। सारी मुर्गियां अपने अपने अंडे निकाल कर दे देती, लेकिन इस बूढ़ी मुर्गी ने रोज की तरह आज भी कोई अंडा नहीं दिया है। मालिक के पूछने पर वह उसके कान में बताती है, बेबी सी हूँ मैं साउथ दिल्ली की, वीगन वाली डाइट आलमंड वाला घी, मेरा मन जो करेगा ना मैं वही करूँगी। मालिक उसे धमका कर कहता है अगर कल अंडा नहीं मिला तो वह उसकी मुंडी धड़ से अलग कर देगा। अरे तू जा रही है। सारी मुर्गियां मिलकर उसे अपना एक अंडा देने का निर्णय लेती है। अंडे पर उसका नाम लिखकर उसके नीचे रख देती है। बूढ़ी मुर्गी अंडा देखकर मालिक उसका अंडा लेकर बेचने भेज देता है। बूढ़ी मुर्गी अपने अंडे को बेचना नहीं चाहती थी। अंडे को ढूंढने वह शहर पहुंचकर सारी दुकानों में ढूंढने लगती है। एक औरत उस अंडे को उबालने जा रही थी। वह अंडा लेने के चक्कर में पिट जाती है। जब घर वापस आकर उसे पता चलता है कि वह अंडा उसका नहीं था तो उसे डालकर चली जाती है। अंडे से सेम उसके जैसा बच्चा निकलता है। कड़कड़ाती ठंड से बतख के अंडे जमकर बर्फ बन गए थे। लैंप के उजाले में देखा तो नालायक अंदर स्केटिंग कर रहे थे। यहाँ पे क्या हो रहा है? अपने पिछवाड़े को तेज आंच में रखकर अंडों पर बैठती। उससे पहले ही साले डर कर बाहर आ गए। लेकिन साला एक अंडा बीच मझधार में फंसा था। न अंदर था न बाहर था। बेचारा बिना हेडलाइट के चलते चलते लोमड़ी के इलाके में पहुंच गया। बेकार है भाई साहब, मेरा किसी से कोई लेना देना नहीं है। मैं अपने में मस्त रहता हूँ, खाता हूँ, पीता हूँ, ऐश करता हूँ। लोमड़ी भालू के पिछवाड़े से अंडों को निकालने के लिए पटाखा जलाकर भागकर अपनी गुफा में आ गई और अंडा सूप बनाने लगी। इसकी माँ ने जब बंटी को गायब पाया तो वह उससे ढूंढने लगी और ढूंढते हुए लोमड़ी की गुफा आ पहुंची। दरवाजे पर बिन बुलाए मेहमान की दस्तक पर तेरा बाप महेश दल्ले, बेड़ा दल्ले बेनी बाप तेरा। तेल से बाहर आकर हाय हाय इतना सुकून। बतख चोरी का पेट्रोल भाड़े की टैक्सी में डाल रहा था। तभी गाड़ी का मालिक वहां आकर दादागिरी करेगा मेरे साथ? दादागिरी करेगा? तेरी दादागिरी निकाल दूंगा मैं। तो साला बतख चोरी से बचाने के लिए मुंह का पेट्रोल गले से गटक गया। मैंने कुछ नहीं किया। फिर मालिक ने पैसे मांगा लिया तो ये सब बहुत खतरनाक आदमी है। अच्छा साला ये मजाक मजाक में बंदूक ही छीन लेता है। थोड़ा देर के बाद ए चाइनीज इंजीनियर से मिलने आता है। बड़े खतरनाक लोग हैं। यहाँ पर एक मच्छर सिलेक्शन के लिए जा रहा था कि तभी यहाँ पर एक को ट्रेनिंग में जाने के लिए कहता है। तो 2 मच्छर ट्रेनिंग वाला मशीन स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन मच्छर सभी मुश्किलों का सामना कर लेता है। हमको ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन। बेसिकली इस ट्रेनिंग में कुछ करना नहीं था। बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। सबसे खतरनाक ट्रेनिंग ए है। इसमें मच्छरों को केमिकल से बचने के लिए ट्रेनिंग दिया जा रहा था। ये रहा फ्रिट गन। इसमें सिलेंडर डालकर शूट किया जाता है। और ये पर है एक स्कूल जिसमें टीचर बच्चों को ये बताते हैं कि इंसानों का खून सबसे पहले कहाँ से चूसना चाहिए। एक कौन सा ट्रेनिंग था आप कमेंट में बताइए।